Go. बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना सृष्टि है सुदृश लघुचाप 24 घंटा मध्य उत्तर ओडिशा अतिक्रम करपटे लघुचाप पाणीपारे बन्या तेज भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी सूचना जाना संपूर्ण अपडेट क्यों सब जिला कौन रही डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल में नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व कभी भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी सूचना देछि जे बर्तमान गांगेय पश्चिमबंग और संलग्न उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र रही जहाँ सुदृश होइछे आसंता 24 घंटा मध्य यह गांगेय पश्चिमबंग और संलग्न झारखंड और उत्तर ओडिशा दे पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति करिवो। यार प्रभाव में ओडिशा रे प्रबल वर्षा होबार संभावना होता बेले जुलाई 30 तारिख पर्यंत पाणीपाग सतर्क सूचना जारी कर उत्तर बंगोपसागर संलग्न पश्चिम केन्द्रीय बंगोपसागर और ओडिशा उपकूल में घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबा सहित पाग खराब रहिबो आईएमडी सतर्क कराई समुद्र अशांत रहिबार संभावना थिबारु एही अंचल में मत्स्यजीवी मानक समुद्र भितर को न जाकू सतर्क कराई सेपटे लघुचाप बन्या परिस्थिति मध्य सृष्टि करिपारे बोली सतर्क कराइछन्ती एसआरसी। प्रबल वर्षा और बन्या भली परिस्थिति को दृष्टि रखी स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर सत्यव्रत साहू मयूरभंज बालेश्वर केन्दुझर सुंदरगढ़ भद्रक केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा जाजपुर ढेंकानाल और अनुगुल जिलापाल को प्रस्तुतिर समीक्षा कर यार प्रभाव को ह्रास करने आवश्यक पदक्षेप नेବାକୁ अनुरोध କରିଛନ୍ତି।